यहाँ पे हमने कर लिया गीज़र को सक्सेसफुली इंस्टॉल्ड और यहाँ मैं थोड़ा पास से आपको दिखाता हूँ, कोई भी लीकेज नहीं है। यहाँ आप देख सकते हो इनलेट आउटलेट के अंदर। और दोस्तों मॉडल की मैं बात करूँ तो ये मॉडल है क्रॉम्पटन की तरफ से आने वाला। ये पहले आपको ये वाली लीकेज दिखा दूँ मैं, इनलेट और आउटलेट में कोई भी लीकेज नहीं है, एंगल वॉल्स में भी कोई लीकेज नहीं है। अब मैं आपको दिखाता हूँ ये मॉडल, ये आप देख सकते हो, मैं पास से आपको दिखा रहा हूँ। ये है क्रॉम्पटन की तरफ से आने वाला क्रॉम्पटन का सोलारियम डीएलएक्स। जो पहले सोलारियम डीएलएक्स आता था उसे डिसकंटिन्यू करके ये अपडेट बनाया, बहुत ही बढ़िया गीजर।